Hello everyone, I am Anil Sagar. Now I am going to explain the word beyond. The word beyond, its uses, its meanings and its examples, different examples. If you are able to use a single word in different ways to express your feelings, then you are able to speak very good English. You are able to speak charming English. You are able to speak fascinating English. And in this way, you can improve your English. Therefore, I am going to explain the meaning of beyond, its uses and examples. So let's learn what is the meaning of beyond. The meaning of beyond is ke pare, ki dusri or, se aage, or ke baad. Beyond is used as preposition, adverb, or as an idiomatic sense. तो बियॉन्ड तीन तरीके से यूज हो सकता है. प्रीपोजिशन के रूप में बियॉन्ड का यूज किया जा सकता है, एडवर्ब के रूप में बियॉन्ड का यूज किया जा सकता है, और इडियोमेटिक सेंस में बियॉन्ड का यूज किया जा सकता है. तो पहले हम प्रीपोजिशन के रूप में बियॉन्ड के क्या क्या मीनिंग्स होते हैं और उन मीनिंग्स के अकॉर्डिंग उनके एग्जाम्पल्स को डिफाइन करते हैं. तो बियॉन्ड जब प्रीपोजिशन होता है तो उसका पहला मीनिंग निकलता है ऑन द फर्दर साइड ऑफ समथिंग और to the further side of something. तो on or to the further side of something, इस तरीके से beyond का meaning निकलता है, यानी किसी के थोड़ी दूरी पे, किसी चीज से दूरी पे कोई और चीज है, तो हम इस तरीके से beyond का use करके express कर सकते हैं. For example, the road continues beyond the village up into the hills. सड़क लगातार गांव से दूर ऊपर पहाड़ियों में जाती है. And second, he lives just beyond the mountains. He lives just beyond the mountains. वह पहाड़ों से ठीक दूरी पे या वह पहाड़ों से दूसरी तरफ रहता है. इस तरीके से इसका अर्थ निकाल सकते हैं. Third example, how did the dog get beyond the fence? Dog fence से बाहर कैसे आया या dog fence के दूसरी तरफ कैसे आया या dog fence से दूर कैसे गया. इस तरीके से इसका मीनिंग निकलेगा. And fourth example है, there are so much more to discover beyond the solar system. There are so much more to discover beyond the solar system. Solar system से परे खोजने के लिए बहुत कुछ है. Solar system से परे या solar system से दूर खोजने के लिए बहुत कुछ है. इस तरीके से आप देख रहे हैं कि beyond का meaning निकल रहा है. Beyond का preposition के रूप में second meaning क्या है कि later than a particular time. Later than a particular time. अब later than a particular time पे कुछ example देखिए. It's won't go on beyond midnight. It won't go on beyond midnight. It won't go on beyond midnight. It won't go on beyond midnight. इसका मीनिंग क्या निकलेगा? इसका मीनिंग होगा कि यह पर्टिकुलर टाइम, अब यहां पे आप मीनिंग समझ लीजिए, पर्टिकुलर टाइम यहां पे मिडनाइट है. मिडनाइट इज पर्टिकुलर टाइम एंड later midnight. तो beyond midnight का meaning है later than midnight. Later than midnight. It means midnight के बाद. It won't go on beyond midnight. यह midnight के बाद नहीं होगा. Go on का meaning होता है continue होना या to happen. कोई चीज होना या कोई काम continue जारी रखना. इस तरीके से गो ऑन का मीनिंग निकलता है. और बियॉन्ड मिडनाइट का मतलब मिडनाइट के बाद. मिडनाइट के बाद तो इट वॉन्ट गो ऑन बियॉन्ड मिडनाइट. यह मिडनाइट के बाद नहीं होगा, यह आधी रात के बाद नहीं होगा. आप यह भी बोल सकते हो कि यह काम आधी रात के बाद नहीं होगा. इस तरीके से आप बोल सकते हो. अब नेक्स्ट एग्जाम्पल, I know what I'll be doing for the next 3 weeks, but I haven't thought beyond that. I know what I'll be doing for the next 3 weeks, but I haven't thought beyond that. मैं जानता हूँ कि अगले 3 सप्ताह में मैं क्या कर रहा होऊंगा, लेकिन उसके बाद का विचार मुझे नहीं है. लेकिन उसके बाद का मैंने विचार नहीं किया. इस तरीके से आप बोल सकते हो. तो आप यहाँ पे समझिए मीनिंग को कि लेटर देन अ पर्टिकुलर टाइम कहाँ पे नजर आ रहा है. तो यहाँ पे पर्टिकुलर टाइम कौन सा है? द नेक्स्ट थ्री वीक्स. द नेक्स्ट थ्री वीक्स
a particular time. Next 3 weeks particular time है और later than next 3 weeks ये इसका meaning निकल रहा है कि next 3 week के बाद. तो that किसके लिए आया? Next 3 weeks के लिए आया. तो आप ये भी बोल सकते थे beyond the next 3 weeks, इस तरीके से भी बोल सकते थे आप, but उसकी जगह short बना दिया गया, that use कर लिया गया है. तो यहाँ पे particular time है the next 3 weeks और meaning beyond meaning दे रहा है कि later than the next 3 weeks, इस तरीके से इसका meaning निकल रहा है. तो preposition के form में beyond का जो third meaning है C number पे, वो है कि more than something किस कुछ अधिक, किसी चीज़ से और अधिक, more than something. अब इस पे example देके समझ जाएंगे आप. जैसे first example, our success was far beyond what we thought possible. Our success was far beyond what we thought possible. जो भी हमने सोचा कि ऐसा संभव होगा, जो भी हमने सोचा था, अपनी संभावना जो भी हमने सोची थी, हमारी सक्सेस उससे भी कहीं ज़्यादा थी. इस तरीके से इसका अर्थ है. एंड सेकेंड एग्जाम्पल, सी हैज गॉट नथिंग बियॉन्ड हर स्टेट पेंशन. सी हैज गॉट नथिंग्स बियॉन्ड हर स्टेट पेंशन. उसने अपनी स्टेट पेंशन के अलावा और कुछ प्राप्त नहीं किया. उसने अपनी स्टेट पेंशन के अलावा और कुछ प्राप्त नहीं किया. तो यहाँ पे समथिंग क्या है, समथिंग किस, अब फर्स्ट एग्जाम्पल में समथिंग क्या था, फर्स्ट एग्जाम्पल में समथिंग था कि मोर देन समथिंग. यहाँ पे समथिंग थी थॉट. थॉट यानी जितना हमने पॉसिबल, थॉट को पॉसिबल माना कि थॉट कितनी पॉसिबल होगी, विचार जो किया कि संभावना कितनी थी, तो वो समथिंग है और उससे भी ज़्यादा आपने कैट किया, बियॉन्ड ये बता रहा है. और सेकंड एग्जाम्पल में जो समथिंग कहा गया वो समथिंग स्टेट पेंशन. स्टेट पेंशन, तो स्टेट पेंशन से ज़्यादा नहीं मिला आपको, तो यहाँ पे सेंस जा रहा है कि उससे ज़्यादा, बट वो नेगेटिव सेंस है. ओके, एंड प्रीपोजिशन के रूप में बियॉन्ड का जो फोर्थ यूज है, वो फोर्थ यूज क्या है कि बियॉन्ड इज यूज टू से दैट समथिंग इज नॉट पॉसिबल. बियॉन्ड इज यूज टू से दैट समथिंग इज नॉट पॉसिबल. फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखिए, द बाइसिकल वॉज बियॉन्ड रिपेयर. द बाइसिकल वॉज बियॉन्ड रिपेयर मीन्स द बाइसिकल वॉज टू बैडली डैमेज टू रिपेयर. द बाइसिकल वॉज टू बैडली डैमेज टू रिपेयर. इसका मीनिंग क्या हुआ कि बाइसिकल की रिपेयर करना पॉसिबल नहीं है. और जो मीनिंग निकल रहा है वो इंटरनल मीनिंग क्या है कि बाइसिकल इतनी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है कि उसको रिपेयर करना संभव नहीं है. सेकेंड एग्जाम्पल, द सिचुएशन इज बियॉन्ड आर कंट्रोल. द सिचुएशन इज बियॉन्ड आर कंट्रोल, यानी परिस्थिति हमारे कंट्रोल से, हमारे नियंत्रण से बाहर है. द सिचुएशन इज बियॉन्ड आर कंट्रोल, परिस्थिति हमारी कंट्रोल से, हमारे नियंत्रण से बाहर है. यानी आप ये भी बोल सकते हो द सिचुएशन इज टू क्रिटिकल टू कंट्रोल. द सिचुएशन इज टू क्रिटिकल टू कंट्रोल. या आप ये कह सकते हो द सिचुएशन इज सो क्रिटिकल दैट वी आर अनएबल टू कंट्रोल इट. आप ये भी बोल सकते हो. तो आगे जो मीनिंग है बियॉन्ड के, वो प्रीपोजिशन के फॉर्म में, उसका फिफ्थ मीनिंग क्या है, टू फार. टू फार फॉर समथिंग. टू फार फॉर समथिंग, किसी चीज से बहुत दूर होना. या टू एडवांस्ड फॉर समबडी, किसी के लिए बहुत ज़्यादा कोई चीज एडवांस होना. इस तरीके से बियॉन्ड का मीनिंग निकलेगा. फॉर एग्जाम्पल, द हैंडल वॉज जस्ट बियॉन्ड माई रीच. द हैंडल वॉज जस्ट बियॉन्ड माई रीच. हैंडल मेरी पहुँच से बहुत दूर थी. हैंडल मेरी पहुँच से बहुत दूर थी. एंड सेकेंड एग्जाम्पल, द एक्सरसाइज वॉज बियॉन्ड द एबिलिटीज ऑफ मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऑफ दैट क्लास. एक्सरसाइज उस क्लास के अधिकतर विद्यार्थियों से के लिए बहुत एडवांस्ड थी और वो उसको समझ नहीं सके. इस तरीके से यहाँ पे एक्सरसाइज का जब यूज़ हुआ है और एक्सरसाइज को के लिए जब बियॉन्ड यूज़ किया गया, तो इसका मतलब द एक्सरसाइज वॉज टू एडवांस्ड फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ दैट क्लास टू अंडरस्टैंड इट. इस तरीके से आप बोल सकते हो.
तो यहाँ पे जो बोला गया, जो मीनिंग निकल रहा है बियॉन्ड का, वो मीनिंग निकल रहा है एडवांस के सेंस में, कि वो इतनी ज़्यादा एडवांस एक्सरसाइज थी कि स्टूडेंट्स उसको करने में कैपेबल नहीं थे, ये मीनिंग निकल रहा है। तो ये दो एग्जांपल्स थे किसके लिए, इस मीनिंग के लिए जो मीनिंग है बियॉन्ड की, कि टू फार फॉर समथिंग, और दूसरी मीनिंग है टू एडवांस्ड फॉर समबडी। और इसका दोनों एग्जाम्पल क्या है, द हैंडल वॉज जस्ट बियॉन्ड माई रीच, एंड सेकेंड एग्जाम्पल द एक्सरसाइज वॉज बियॉन्ड द एबिलिटीज ऑफ मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऑफ दैट क्लास। अब बियॉन्ड एडवर्ब के रूप में भी यूज होता है, तो एडवर्ब के रूप में बियॉन्ड की क्या मीनिंग होती है उसको समझ लीजिए। तो एडवर्ब के रूप में जो बियॉन्ड की मीनिंग होती है, वो मीनिंग है ऑन द अदर साइड, दूसरी तरफ, ऑन द अदर साइड और फर्दर ऑन, फर्दर ऑन आगे की ओर, इस तरीके से बियॉन्ड की एडवर्ब के रूप में मीनिंग निकलती है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखें, स्नो डॉन एंड माउंटेन्स बियॉन्ड, स्नो डॉन एंड माउंटेन्स बियॉन्ड वर कवर्ड इन स्नो, स्नो डॉन और माउंटेन्स, यानी स्नो डॉन और पहाड़, स्नो डॉन और पहाड़ के दूसरी तरफ का क्षेत्र, या स्नो डॉन और पहाड़ के दूसरी तरफ की जगह बर्फ से ढकी हुई थी, कवर्ड इन स्नो, बर्फ से ढकी हुई थी। सेकेंड एग्जाम्पल, द इमीडिएट फ्यूचर इज क्लियर, द इमीडिएट फ्यूचर इज क्लियर बट इट्स हार्ड टू टेल व्हाट लाइज बियॉन्ड। आने वाला नेक्स्ट भविष्य तो एकदम स्पष्ट है, लेकिन यह बताना बड़ा ही कठिन है कि उसके बाद क्या होगा, उसके बाद का समय कैसा है। अब आपने बियॉन्ड का एडवर्ब के रूप में यूज देख लिया, अब बियॉन्ड का इडियोमैटिक सेंस में भी यूज होता है। तो इडियोमैटिक सेंस में बियॉन्ड का क्या यूज होता है, क्या मीनिंग होती है, उसको समझिए। जब इडियोमैटिक सेंस में बियॉन्ड का यूज होता है, तो बियॉन्ड का यूज इनफॉर्मल यूज माना जाता है, एंड इट्स मीनिंग इज टू बी इम्पॉसिबल फॉर समबडी टू इमेजिन, टू बी इम्पॉसिबल फॉर समबडी टू अंडरस्टैंड, टू बी इम्पॉसिबल फॉर समबडी टू डू, इस तरीके से इसका मीनिंग निकलता है। तो इस एग्जाम्पल्स से इसके समझिए, कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे इट्स बियॉन्ड मी वाई सी वॉन्ट्स मैरी जेफ, इट्स बियॉन्ड मी वाई सी वॉन्ट्स मैरी जेफ, ये मेरी समझ से बाहर है कि वो जेफ से मैरिज क्यों करना चाहती है। सेकेंड, इट्स बियॉन्ड मी वाई यू लव दैट बैड मैनर्ड पर्सन, ये मेरी समझ से बाहर है कि आप उस पूरे व्यवहार वाले व्यक्ति से प्यार क्यों करते हैं। इट्स बियॉन्ड मी वाई यू लव दैट बैड मैनर्ड पर्सन, ये मेरी समझ से बाहर है कि तुम उस बैड मैनर्ड पर्सन से प्यार क्यों करती हो। इट्स बियॉन्ड मी वाई सी इज इग्नोरिंग मी, इट्स बियॉन्ड मी वाई सी इज इग्नोरिंग मी, ये मेरी समझ से, मेरी कल्पना से बाहर है कि वह मुझे इग्नोर क्यों कर रही है, वह मुझे इग्नोर क्यों कर रही है। इस तरीके से आप इडियोमैटिक सेंस में भी बियॉन्ड का यूज़ बड़ी अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए कर सकते हैं। स्पोकन इंग्लिश में बियॉन्ड का बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंस है, इसलिए इसके यूजेस आपको समझना बहुत ही जरूरी है। अब बियॉन्ड में ज़रूरी नहीं है आपके इट्स बियॉन्ड लगाएँ, इट इज़ बियॉन्ड लगाएँ, आप इट वॉज बियॉन्ड भी लगा सकते हैं पास्ट में एक्सप्रेस करने के लिए, और फ्यूचर में एक्सप्रेस करने के लिए आप इट विल बी बियॉन्ड लगा सकते हैं। और जरूरी नहीं है कि आप हर बार मी यूज़ करें, आप कोई भी प्रोनाउन ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ कर सकते हैं, जैसे इट इज़ बियॉन्ड मी है तो आप यूज़ कर सकते हो, इट इज़ बियॉन्ड हर, इट इज़ बियॉन्ड हिम, इट इज़ बियॉन्ड यू, इट इज़ बियॉन्ड अस, इस तरीके से भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।